मित्राचा वाढदिवस होता म्हणून पाच ते सहा जण धाब्यावर जेवण करण्यासाठी गेले या दरम्यान त्यांच्यात त्यांच्यात बाचाबाची झाली एक जण मध्यस्थी करण्यासाठी गेला असता त्यांच्या डोक्यात खुर्ची घातली त्यामुळे तो जखमी झाला नागपूरच्या हुडकेश्वर पोलिसांनी या प्रकरणी तीनशे चोवीस अंतर्गत कारवाई केली आहे त्यांचा आपसात वाद होता अशी माहिती आरोपीला सूचना पात्रावरून सोडल्याची माहिती हुडकेश्वर येथील पोलीस ठाण्याचे वरिष्ठ निरीक्षक ज्ञानेश्वर बेदोळकर यांनी माहिती दिली आहे रात को उड़के से थाने में एक तकरार प्राप्त हुई थी एक साथ में अपने दोस्त के साथ में खाना खाने गए थे वहाँ पर उनका वाद विवाद हो गया था वाद विवाद छोड़ने के लिए एक दूसरा लड़का वहाँ पे गया था साइड वाला तो उसको वहाँ से जो खुर्ची उठाई बैठी और कुर्ची लेके उसको सर पे मार दिया था तो किरकोट जख्मी हो गया था इस आधार पर अपने पुरा तीन के तहत गुना दाखिल किया है आपस में वो झगड़ा था ऐसे इंस्टेंटली घड़ा हुआ घटना था ऐसा कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड का वगैरह झगड़ा नहीं था और दखल हमने ले लिए उसके एफ रजिस्टर कर लिए है आगे के इन्वेस्टिगेशन शुरू है उनका एक लड़के का बर्थडे था और बर्थडे होने के बाद में वो खाना खाने के लिए वहाँ पे आए थे ये आउटर रिंग रोड पे लड्डू का ढाबा है वहाँ की वारदात है आरोपी को अटक करके सूचना पत्र पे छोड़ा गया है मोहम्मद शुमेल वल्द मोहम्मद अशफाक करके ये जख्मी है और आरोपी है मुस्तिक खान मुशीर खान अलताफ़ मिर्जा और शाहिद खान ऐसे चार आरोपी हैं ये साथ में खाना खाने, -खाने गए थे ये दोस्त की है सिर्फ बाचाबाछी हो गई थी ये बोलने गया काय के लिए बाचाबाची करते निकल जाओ तो एक ने चेयर लिया मारा और दूसरे ने भी उससे हाथापाई की है इसा रिपोर्ट आपण नागपूरचे प्रतिनिधी यांनी ही कारवाईची माहिती दिली आहे ज्या मित्रांमध्ये भांडण झालं ते अपराधी रुत्तीचे नव्हते परंतु युवकांमध्ये सहनशीलतेचा अत्यंत अभाव आहे असं या घटनेवरून दिसून येत मित्राचा वाढदिवस आनंदात साजरा करणं बाजूलाच राहिलंय